पटरियों के बीच एक बूढ़ा किसान चुपचाप अमरूद का पौधा लगा रहा था। लोग कहते थे ये जगह बेकार है, ट्रेन आकर सब कुचल देगी। पर किसान के दिल में उम्मीद थी। उसके पास एक सफेद बड़ा कबूतर रोज आता, जैसे उसकी मेहनत का गवाह हो। किसान रोज पानी देता, मिट्टी संवारता। एक दिन पौधे पर हरे हरे अमरूद झूलने लगे। ट्रेन आई, लेकिन चालक ने पौधा देखकर ब्रेक लगा दिए। किसान की आंखें भर आई। मेहनत और करुणा ने रास्ता बदल दिया।